गाइस आपके लिए नया गेम ला चुके हैं। इसमें हम लोग को देखना है गाड़ी कौन सी पार होती है, ओल्ड गाइस और वर्सेस न्यू। तो ये गाइस ओल्ड वाली है। ओ गाइस ये तो टक्कर लग गई इसको। अरे गाइस ये तो जीत गई, ये फाइनल पॉइंट पर जीत गई है। अब न्यू कार देखते हैं गाइस क्या होता है। क्या गाइस ये तो आधे रास्ते में गिरने वाला है। गाइस ये तो आधे रास्ते में से